देखिए रात के 12:32 हो चुके हैं और आशीष की अभी टटकी ख़त्म नहीं हो रही है। ये ट्रेन में संगठा को खोज रहा है। गजोधर गजोधर को जो है चौबे जी को खोज रहा है। संकट बोला भैया संकट ट्रेन चिमटा की बाजी ए ए ए ओ ए आया यो